बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास दोस्तों ये है टोयोटा कोरोला 1.6 2013-14 मॉडल है। इस गाड़ी की पिक है कोई नहीं है और गाड़ी अच्छी खासी नॉकिंग कर रही है और थोड़ा सा गाड़ी जो है स्टार्टिंग लंबा ले रही है। तो चेक करते हैं इसमें क्या इशू है। देखिए वीडियो से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको वीडियो मिलती रहे। तो देखिए वीडियो, और 1,82,000 की गाड़ी चली हुई है। तो देखें वीडियो। जब भी ऐसा इश्यू आए ना तो गाड़ी को स्कैन कर लिया करें। मैंने स्कैन किया तो उसने कोड दिया P104 का और फिर दिया इसने क्रैंक सेंसर P0335 का। ये इसने कोड दिए हैं और फिर इसने दिया P104 P105 का कोड दिया है। रश स्टार्टिंग की कोड दे रही है, सर्बल्टी फंक्शन का कोड दे रही है, फिर ये क्रैंक सेंसर का कोड दे रही है। तो गाड़ी वाले कहते हैं एक दफ़ा इंजन साइन आके चला गया, मगर अभी ये गाड़ी स्टार्ट भी है और चल के भी आई है। अगर क्रैंक सेंसर ख़राब हो जाए तो दोबारा जो है वो गाड़ी स्टार्ट होती नहीं है। ये देखिए आप इसकी एयर इनटेक की हालत देखिए आप, इसके चौक पड़ा हुआ है। स्पार्क प्लग इसके देखिए आप, ये तो ठीक लग रहे हैं मगर मज़ीद चेक कर लेंगे इनको। और इग्निशन कोयल तो इसकी जंग से भरी हुई है। देखें आप, इतना जंग आने पहले कभी देखा नहीं हुआ इग्निशन कोयल के ऊपर, मगर इग्निशन कोयल काम कर रही हैं। अब ड्रॉगिंग गाड़ी कर रही है ना, इससे पहले हम जो है इसके स्पार्क प्लग चेक कर लेते हैं साफ़ करके मशीन के ऊपर लगा के कि काम कर रहे कि नहीं कर रहे। अच्छा, स्पार्क प्लग देखें बिल्कुल ओके हैं, A1, इनका फॉल्ट नहीं है। ये लगाते फिट करते हैं। और अब आप देखें इसके फ्यूल इंजेक्टर की क्या हालत है। आगे आगे देखें आप, ये देखें इंजेक्टर इसके बिल्कुल चौक पड़े हुए हैं, बंद पड़े हुए हैं। इनकी वजह से गाड़ी नॉकिंग लाजमी करती है। तो इनको साफ़ करेंगे, चेक करेंगे, टेस्ट करेंगे। इतने ज़्यादा जो है ना कार्बन से भरे हुए इंजेक्टर मैंने आज तक देखे नहीं। आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा इंजेक्टर इसकी चौक है। अब आ जाते हैं इनटेक की तरफ, और इनटेक के अंदर ऑयल भी काफ़ी है। तो PCV वाल्व चेक करेंगे, देखें ऑयल कितना गिर रहा है। इनटेक के अंदर ऑयल भी है और कार्बन की तो इंतहा है इनटेक के अंदर ना। इसको अच्छी तरीके से साफ़ करना पड़ेगा, अच्छी तरीके से, चाहे 1 लीटर लगे पेट्रोल, 2 लीटर लगे पेट्रोल, इस तरीके से इसको साफ़ करेंगे तो बिल्कुल ये रीडकिन हो जाए और बिल्कुल इसके अंदर ज़रा सा भी कार्बन ना रहे। और ये थर्ड बॉडी देखें आप, थर्ड बॉडी कितनी गंदी है। अब बारी आ गई है जिसके फ्यूल पम्प की। तो फ्यूल पम्प देख रहे हैं बिल्कुल ब्रांड न्यू लगा हुआ है। जब ये खुलता है तो देखते हैं कि सूरत हाल इसकी क्या है, क्योंकि फ्यूल पम्प जो इसका है ये चेंज किया हुआ है। मगर हमने जब इसका प्रेशर चेक किया तो प्रेशर इसमें बहुत कम था फ्यूल प्रेशर का, और गाड़ी की स्टार्टिंग भी लंबी है। और जो स्टेनर लगा हुआ है ये भरा हुआ है कार्बन से। और इसके बाद आप आ जाएँ ऑक्सीजन सेंसर पे, ये भी देखें कार्बन से भरा हुआ है। तो कैटलाइटिक की क्या हालत होगी। तो कैटलाइटिक से बाहर निकालते हैं, उसको चेक करते हैं उसकी क्या पोजीशन है। ये कैटलाइटिक ने बाहर निकाल लिया है और ये इसका ऑक्सीजन सेंसर 2 है, जो हाथ में 1 है। ये आप देखें, ये भी चौक है, कैटलाइटिक भी चौक है। बहुत ज़्यादा गंदा है कैटलाइटिक। कैटलाइटिक तो बहुत गंदा है। तो इसका ऑक्सीजन सेंसर जो है 2 है, वो खोलते हैं, उसको बाहर निकालते हैं, उसकी हालत देखते हैं। अब आप देखिए इसका ऑक्सीजन सेंसर 2 देखें कितना कार्बन से भरा हुआ है, अच्छा खासा गंदा है। ये क्या काम करता होगा। और जो इसका है ऑक्सीजन सेंसर 1, 2 और इसके इंजेक्टर सब मैं अल्ट्रासोनिक कर रहा हूँ। अल्ट्रासोनिक करने के बाद मैं टेस्ट कर लूँगा। और जो कैटलाइटिक है उसको हमने कैट वाश लिक्विड हमने डाल दिया है कैटलाइटिक के अंदर, और उसको हम वॉश कर रहे हैं। ये देख रहे हैं ये बिल्कुल साफ़ आ रहा है इसके अंदर से, ये बिल्कुल साफ़ हो गया है। अभी आप देखें, ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो गया माशाल्लाह। ओके ठीक है, लगा दें हैं, ठीक है जी, ठीक है। अच्छा ज़्यादा नहीं जोर लगा करो यार, टाइट किए। हाँ होगा ना साफ। ये ले
ये उतारिए ओके। जो फ्यूल फिल्टर हमने साफ़ कर दिया है वो गंदा था, मगर जो इसका फॉल्ट है मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि जो इसका फॉल्ट है वो इसके स्टेनर के अंदर है और इसके रिंग के अंदर। रिंग इसका ख़राब था, वो हम चेंज कर रहे हैं। और फ्यूल फिल्टर जो आप देख रहे हैं नया लगा हुआ है। जब फिटिंग की गई है तो फिटिंग में इशू था, जिसकी वजह से ये फ्यूल प्रेशर ड्रॉप कर रहा था, फ्यूल पंप इसका। और रिंग हमने चेंज कर दिया है, अब वाटर फिक्स कर रहे हैं और आपको दिखाएंगे जो स्टेनर हम चेंज कर रहे हैं इसका। जो इसका अपना स्टेनर देखिए आप, ये सारा टूटा हुआ है। ये आप देखें, ये जो इसका स्टेनर है इसी ने फ्यूल पंप का प्रेशर को होल्ड करना है, क्योंकि इससे वहाँ फिट होना है, उसको बैठाना है पंप को। तो उसके लाग टूटे हुए हैं, इसकी वजह से भी जो गाड़ी जो स्टार्टिंग लंबा ले रही थी वो इसकी वजह थी, इंजेक्टर का फॉल्ट नहीं था। तो अभी हम इस पर लगा रहे हैं ओरिजिनल जो है स्टेनर। देखें आप, ये किस तरह हवा में बैठ गया है, फ़ौरन बैठ गया ना, ये आप देख रहे हैं। ये इस गाड़ी के अंदर इशू था। जो गाड़ी स्टार्टिंग लंबी ले रही थी, नॉकिंग कर रही थी और गाड़ी पिक छोड़ रही थी, वो ये फॉल्ट था। बकाया इनटेक भी गंदा है, कैटलाइटर भी गंदा है, इसी की वजह से। और चीज़ें और अच्छे खासा ये इसका लंबा पाइप था, ये देख रहे हैं आप। तो हमेशा इसका अपना ओरिजिनल जो स्टेनर है वही लगाया करें, इस तरह का ना लगाया करें, ये बहुत मसला करता है। और हमें भी फॉल्ट ढूंढने में टाइम लगा। जब पंप ने करा तो बाद में देखा हमने, तो यहाँ से ये टूटा हुआ था, फिर हमने इसको चेंज किया। अगर हम इसको चेंज नहीं करते तो दोबारा लगाते तो प्रेशर चेक करते तो प्रेशर इसका होता ड्रॉप। तो फ्यूल पंप का जो प्रेशर है वो ड्रॉप नहीं होना चाहिए। सबसे बड़ी वजह है नॉकिंग की, जो फ्यूल पंप का होता है प्रेशर ड्रॉप। आगे तो गाड़ी की हालत बहुत बुरी थी, इनटेक अंदर था, उसकी वजह से होता है। इंजेक्टर चौक है, उसकी वजह से भी गाड़ी नॉकिंग करती है। स्पार्क प्लग अच्छे ना हो, उसकी वजह से गाड़ी नॉकिंग करती है। तो लॉट ऑफ होते हैं इशूज़, जिसकी वजह से गाड़ी नॉकिंग करती है। तो स्टेप बाई स्टेप आप चेक करेंगे तो आपके इशू ख़त्म हो जाएंगे। जैसे गाड़ी ने कोड दिया P104 का, P105 का, तो आप फ्यूल पंप लाजमी चेक करना है, प्लग लाजमी चेक करने हैं, इंजेक्टर लाजमी चेक करने हैं। अब यहाँ पे फ्यूल पंप मुकम्मल नया लगा हुआ था, फिल्टर नया लगा हुआ था, आप देख रहे हैं बिल्कुल ब्रांड न्यू लगा हुआ था। सिर्फ एक स्टेनर की वजह से फ्यूल प्रेशर का ड्रॉप हो रहा था। हमने सिर्फ स्टेनर चेंज किया था, पुराना स्टेनर वहाँ पड़ा हुआ है। तो इसका एयर इनटेक देखिए माशाल्लाह साफ़ हो गया, बहुत कार्बन से निकाला है। काफ़ी देर लगी है इस पर, कम से कम 1 घंटा लगा इसको साफ़ करने में, बहुत टाइम लगता है। देख रहे हैं आप, अभी भी ये गंदा है, अभी भी ये गंदा है। दोबारा साफ़ करेंगे इसको। अब ये सही साफ़ हुआ, देखें अब माशाल्लाह ये बिल्कुल साफ़ हो गया है। तो अब हम चेक कर लेते हैं फ्यूल पंप का जो प्रेशर है वो कितना है। ये माशाल्लाह 45 पे चला गया प्रेशर। अब चेक करते हैं होल्ड हो रहा है। ये माशाल्लाह होल्ड हो रहा है, बेहतरीन। अब इसका फ्यूल प्रेशर पंप का बिल्कुल ठीक हो गया है। एक स्टेनर की वजह से ये फ्यूल पंप का प्रेशर ड्रॉप कर रहा था, ये ओके हो गया माशाल्लाह। और थर्ड बड़ी देखिए आप कितनी गंदी है इसकी। इसे कर लेते हैं साफ़। तो पूरा स्टिक दिया फिर साफ है। मैं आता हूँ फिर।
ओके देख ओके ओके। माशाल्लाह गाड़ी हो गई है स्टार्ट। अभी हम इसके फ्यूज इंजेक्टर चेक कर लेंगे कि वो लीक तो नहीं है, और कर लेते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग। कंप्यूटर स्कैनिंग की है तो कोड दिया है इसने P104 का, क्योंकि गाड़ी। अब ये कोड क्यों आया? ये कोड इसलिए आया कि फ्यूल पंप भी खाली था, फ्यूल लाइन भी खाली थी, फ्यूल इंजेक्टर भी खाली थे, तो लेट फ्यूल पहुंचा इंजन को, तो फिर ECU ने ये कोड जनरेट किया। इसको कर लेते हैं क्लियर हो गया माशाल्लाह। अभी ना क्रैंक सेंसर का कोड आ रहा है, ना P105 का कोड आ रहा है, क्योंकि गाड़ी का मसला हो गया, क्योंकि गाड़ी की बहुत बुरी हालत थी। इंजेक्टर चौक, इनटेक चौक, कैटलाइटिक चौक, इंजन कोयल जो इसकी जंग से भरी हुई थी, कैटलाइटिक की बुरी हालत थी इसकी, और फिर फ्यूल प्रेशर इसका लीक हो रहा था स्टीयर की वजह से। तो अब माशाल्लाह बेगो गाड़ी ठीक है, बेगो गाड़ी स्मूथ है। अब आपको दिखाते हैं इसकी रीडिंग क्या आ रही है। इस टाइम गाड़ी के इंजन RPM हाई है, तो आपने गाड़ी को कर लेना है बंद। बंद करने के बाद आपने इसकी बैटरी की माइनस की वायर उतार लेनी है, थ्रॉटल बॉडी रीसेट करने के लिए। बैटरी का जो पोल है वो पतला है, और जो टर्मिनल है वो ज़रा मोटा है, इसलिए उन्होंने इसका पेज लगा के टाइट किया हुआ है, ताकि टर्मिनल टाइट हो जाए, लूज ना रहे। क्योंकि जो इस गाड़ी की अपनी ओरिजिनल बैटरी होती है वो बड़े मोटे पोल वाली होती है, तो इसलिए उन्होंने पेज लगा के इसको टाइट किया हुआ है। इस तरीके से ये टाइट हो रहा है। तो अब दोबारा गाड़ी करेंगे स्टार्ट। अब आप देख रहे हैं कि इसके RPM, इंजन RPM वो नीचे आ गए हैं, क्योंकि थ्रॉटल बॉडी हो गई है रीसेट। जब भी आप 1.6 Corolla Altis की थ्रॉटल बॉडी रीसेट करें तो आप बैटरी की वायर उतार लें। आप देखिए इसके इंजन RPM 88 टेम्परेचर माशाल्लाह। RPM बिल्कुल इसके स्टेबल है, 650 से 750 तक इसके RPM होते हैं। अब हम इसका टॉप कवर इंजन का लगा लेते हैं। इसे ये लग गया माशाल्लाह, सारा काम गाड़ी का मुकम्मल हो गया। गाड़ी की ट्राई भी ले ली है, गाड़ी माशाल्लाह बिल्कुल ओके। अब गाड़ी के अंदर बिल्कुल लॉकिंग नहीं है। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज पढ़ना काम करें, दोषी पढ़ें तो याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।